आज 23 अगस्त बुधवार आसतु जानिबा देश विदेशर दुनियार गुरुत्वपूर्ण खबर महत्वपूर्ण खबर ओडिया न्यूज यूट्यूब चैनल रे। चाषी को मिलिब प्रति मासरे 3000 टंका। कृषक मानक पई आउ एक योजना करिसंती सरकार। यही योजना रे प्रत्येक मासरे चाषी अकाउंट को आसीब 3000 टंका। डाएटिंग हैला काल चलीगला जीवन अधिक व्यायाम मध्य करुथिले जहा तांकर हृदघातर कारण बोली कहा जाउची। से होचंती कन्नड़ सिनेमार प्रसिद्ध अभिनेता विजय राघवेंद्रଙ୍କ पत्नी। मृत्यु बेलंकु तांको 44 वर्ष होइतिला। पुराना ठिकाना को फेरिले राहुल गांधी। लोकसभा सदस्यता फेरी पाइबार एक दिन पर तांको 12 लेन रे थिबा सरकारी बंगला फेराई दिया जाउछि। अपरिवर्तित रहिला रेपो रेट। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया गवर्नर शशिकांत दास एने घोषणा करिसंती। एथर सुध हार रे कोनोसी परिवर्तन हेबो नाही। पूर्व भली सुध हार 6.7% रखा जाइछि। फेरीची 88% नोट जहाँकि 2000 टंकिया नोट एबे भी बाजार रे अच्छी 2000 टंकिया नोट। जुलाई 31 सुधा मोट 88% नोट बैंक जरिया रे फेरीची। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी एक विवृत्ति रे ए नै सूचना दिया जाय अछि। आजिर खबरटी रे एतिकी। आशा करछि आजिर खबरटी आपण मानकु पसंद आसीथिबो। ताले लाइक टे शेयर टे करबा भूलिबेनी। एमिति खबर देखिबा पई आम ओडिया न्यूज चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर नियंतु। ओके फ्रेंड, नमस्कार।